आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही असरदार 100% काम करने वाला काढ़ा जो हर तरह के बुखार को उतारने में रामबाण है। चाहे वो डेंगू हो, मलेरिया हो, वायरल फीवर हो, हर तरह के बुखार को उतारने में बहुत ही असरदार है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। यहाँ पे मैंने ली है गिलोय की स्टेम। गिलोय के अनगिनत फ़ायदे हैं। इम्यूनिटी बूस्ट करना, क्रॉनिक फीवर में हेल्प करना, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को दूर करना, एजिंग की प्रोसेस को स्लो करना। 1 कप काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए होती है 12 से 15 सेंटीमीटर तक की स्टेम। यहाँ पे मैं 2 लोगों के लिए बना रही हूँ तो लगभग 30 सेंटीमीटर। 7 से 8 तुलसी के पत्ते, 2-3 टहनी कड़ी पत्ते की, और 4-5 अजवाइन के पत्ते। अजवाइन के पत्ते ना हो तो भी आप बाकी 3 चीज़ों से का इस्तेमाल करके काढ़ा बना सकते हैं। अब इन पत्तों को हम अच्छे से धो लेंगे। तुलसी के पत्ते, कड़ी पत्ता और अजवाइन के पत्ते। बदलते मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम होना एक आम समस्या है, तो बदलते मौसम में आप इसे टॉनिक की तरह ले सकते हैं। इम्यूनिटी बूस्टिंग में बहुत हेल्प करता है ये, और इन सब चीज़ों से बचाता है। अगर आपको हो गया है तो उसमें भी ये काढ़ा ले सकते हैं, उससे आपको बहुत राहत फील होगी। मैंने गिलोय की स्टेम को धो लिया था और अब इसे हम किसी चाकू या पिलर की मदद से छील लेंगे कुछ इस तरह से। अब गिलोय की स्टेम को जो हमने छील के रखी हुई है, इसे अच्छे से कूट लेंगे इस तरह से। कूटने से इसके अंदर का सारा रग पानी में आ जाएगा। और ये जो पत्ते हमने धो के रखे हुए हैं, इन्हें भी हम अच्छे से कूट लेंगे कुछ इस तरह से। अच्छे से कूटने के बाद इसमें मैंने डाला है 4 कप पानी। मैंने 2 लोगों के लिए बनाई है तो 4 कप पानी डाला है। इसमें डालेंगे 1/4 टीस्पून काली मिर्च पाउडर। अच्छे से मिक्स करके इसे बॉईल करने के लिए रख देंगे मीडियम फ्लेम पे। अभी बॉईल होते हुए मुझे 15 मिनट हो गए हैं और मेरा पानी पिए आधा हो गया है पक के। इस टाइम पे हम गैस बंद कर देंगे और इसे छान लेंगे। आप इसे इस तरह भी पी सकते हैं या फिर थोड़ा हनी डाल के भी इंजॉय कर सकते हैं।